लोग सोचते हैं कि ज्यादा बोलने से डोमिनेंस बनती है, पर असली पावर होती है साइलेंट कंट्रोल। जब कोई तुम्हें डिसरिस्पेक्ट करे, तुरंत रिएक्ट मत करो। 3 सेकंड का पॉज, सामने वाला ऑलरेडी इनसिक्योर फील करता है। साइलेंस इज नॉट वीकनेस, इट्स अथॉरिटी। उनको लंबा जवाब देने की जरूरत नहीं, बस बोलो इज दैट द बेस्ट यू गॉट, फिर चुप। जब कोई तुम्हें नीचे दिखाने की कोशिश करे, बोलो इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव और टॉपिक चेंज कर दो। तुम उनका इमोशनल वेपन न्यूट्रल कर देते हो। रियल डोमिनेंस लास्ट वर्ड बोलना नहीं होता, रियल डोमिनेंस होता है कन्वर्जेशन कब एंड करनी है ये डिसाइड करना। वे आर डन, वॉक अवे। जो तुम्हारी बाउंड्री रिस्पेक्ट नहीं करता वो तुम्हारी अटेंशन डिजर्व भी नहीं करता।